बेर का पेड़ धूप से सूख रहा था और तेज धूप से आग लग जाती है। पोपट पेड़ को बचाने की कोशिश करती है, पौधे पर बहुत सारा पानी डालती है और उसका ख्याल रखती है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगाते हैं। पोपट फलों को खाती है और पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगती है और बहुत सारे अंडे देती हैं। फिर एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। पोपट ट्रेन को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अगले दिन उसी पेड़ से एक नया बेरी का पौधा उगाता है और फल लगाते हैं। लेकिन पोपट फिर भी रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।